बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हो आप सब लोग। उम्मीद है आप सब लोग ठीक होगी, खैरियत से होगी। अल्लाह पाक आप लोग को सलामत रखे। आज मेरी रेसिपी है चिकन यखनी पुलाव गाइस। ठीक है, मैंने ली है 2 प्याज गाइस। ठीक है, एक पूरा लहसुन लिया हुआ है छील के। ठीक है, और एक छोटा सा अदरक, पाव दही और आधा केजी चिकन। ठीक है गाइस, अब मैं ये रेसिपी आप लोगों को बताती जाऊंगी। और मैंने लिए एक छोटा सा साशा और ऑयल तब तक गर्म हो रही है। ये इसमें सारी मिक्स मसाले डाली हुई है, साबुत मसाले। ठीक है गाइस, ये मिलती है दुकानों में। मैंने ये एक छोटा सा साशा ली है मिक्स, मैं ये डाल रही हूँ 1 किलो चावल में। ठीक है गाइस, फिर मैं आपको बताती जाऊंगी वन बाय वन। गाइस, अब ऑयल गर्म हो चुकी है और साथ में मैंने साशा भी डाल दिया है। साशा हल्की सी पक जाती है, फिर आपको डालनी है प्याज गाइस। प्याज तब तक ब्राउन हो जाएगी। आज की मैंने जो सुबह एक मोमेंट बनाई है गाइस सुबह की, वो भी मैं आपको बताऊंगी। लहसुन अदरक भी पीस के गाइस डालनी है इसके अंदर। ठीक है गाइस, लहसुन अदरक भी मैंने डाल दिया है। साथ साथ में चम्मच भी ला रही हूँ, प्याज भी ब्राउन हो जाएगी। ठीक है, 3 टमाटर गाइस मैंने लिए हैं और इनको काट के मैं डाल दूँगी। ठीक है गाइस, टमाटर भी काट के डालनी है। और तब तक के लिए आप मेरे चैनल को लाइक करो, सब्सक्राइब करो एंड शेयर करो गाइस। अभी देखो प्याज हो गई है ब्राउन हल्की, टमाटर में डाल रही हूँ। ठीक है गाइस, टमाटर को भी करनी है मिक्स अच्छे से। टमाटर को मैं करी मिक्स और फिर मैं डालूँगी गाइस चिकन। ठीक है, चिकन भी मैंने धो के वॉश करके चिकन मैंने डाल दिया है। ठीक है, फिर मैं डाल दूँगी इसमें सारे मसाले और दही, वो भी मैं आपको बताती जाऊँगी गाइस। और टमाटर के साथ गाइस मैंने ये जो दही डाली है और करी पत्ता डाली है, थोड़ी करी पत्ता आपको डालनी है। ठीक है गाइस, दही भी मैंने डाल दी है, करी पत्ते भी मैंने थोड़ी डाल दी है जायके के लिए। अच्छा सा जायका आएगी गाइस, बहुत अच्छा बनेगी। ठीक है, फिर मैं डाल रही हूँ सारे मसाले, जो जितने भी मसाले डालनी है वो मैं आपको बता रही हूँ। मैंने डाली है 1 चम्मच धनिया पाउडर। ठीक है, फिर मैं डाल रही हूँ 1 चम्मच ब्लैक पेपर। फिर मैं डाल रही हूँ 1 चम्मच गरम मसाला। ठीक है, फिर मैं डालूँगी 1 चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च। कुटी हुई लाल मिर्च में डालने के बाद भी देखूँगी थोड़ा फीका है, थोड़ी और स्पाइसी चाहिए, ज़्यादा स्पाइसी नहीं बनाई मैंने, नॉर्मल। फिर मैं 1 चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च दोबारा डालूँगी। ठीक है, फिर मैं डालूँगी नमक गाइस 2 चम्मच। ठीक है, नमक भी डाल के वो भी मैं आपको बताऊँगी, जो मेरा चम्मच है मैंने हर वीडियो पे बताती जाती हूँ। 2 चम्मच मैंने नमक डाली हुई है। सही है गाइस, अब आप देखना कितने अच्छे से ये यखनी पुलाव ज़बरदस्त बनेंगे गाइस। ये भी आप रेसिपी आप लोग ज़रूर ट्राई करना। मेरे चैनल को लाइक करना, सब्सक्राइब करना। जैसा कि मैंने आप लोग को बीच में बताया, मैंने सुबह एक गुड मॉर्निंग, जो सुबह सुबह लाइट नहीं थी, मैंने एक वीडियो बनाई है, वो भी मैं आप लोगों से ज़रूर शेयर करूँगी। बीच में वो क्लिप मैं आपको ज़रूर बताऊँगी, ज़बरदस्त मोमेंट है गाइस। मैंने मिर्ची डाली है 8-10 दाने, जिसको स्पाइसी चाहिए वो मिर्ची भी डाल सकती है, जैसा कि मैंने आपको बताया है। जिसको चाहिए स्पाइसी तो वो डाल सकती, नहीं चाहिए तो वो नहीं डाल सकती है। ठीक है, अब ये अच्छे से पक जाएगी। ठीक है, देखो गाइस बहुत अच्छी खुशबू आ रही है और बहुत ज़बरदस्त यम्मी बनेंगे। और चावल फिर मैं धो के, 1 किलो चावल है गाइस, उनको मैं धो के चावल भी मैं डाल दूँगी। ठीक है गाइस, आपको मैं बताती जाऊँगी वन बाय वन। ओके, और आप लोग मेरी ये वीडियो के साथ साथ एक छोटी क्लिप वो भी मैं आपको बताऊँगी। बहुत ज़बरदस्त मोमेंट है सुबह का, बहुत ज़बरदस्त, जो मैंने सुबह के टाइम बनाई थी, लाइट नहीं थी गाइस, तो मैंने ये वीडियो बना के मैं खाने के बीच में वो वीडियो डाल दूँगी गाइस। ठीक है, अब ये हो गई है तैयार, मैंने डाल दी है 2 गिलास पानी। सही है, चावल धो के वो भी मैं डाल दूँगी, आपको बताती जाऊँगी। सही है गाइस, आप देखना बहुत अच्छी रेसिपी है, ये भी ट्राई करना गाइस। पानी उबल चुकी है, मैंने चावल डाल दिए गाइस। अब मैं इनको ढक के रख रही हूँ, पानी कम हो जाएगी। और ये देखो
गैस चली गई, लाइट आ गई, गैस चली गई। ये लियारी की देखो, लियारी का हाल। लाइट आती है तो गैस नहीं देती, गैस आती है तो लाइट नहीं देती, ये इनका मसला है गाइस। तो पानी अच्छे से उबल जाएगी, ठीक है, फिर मैं इनको दम पे रख दूँगी गाइस। पानी उबल चुकी है, अब मैं इनको रख लूँगी दम पे। बहुत ज़बरदस्त यम्मी बनेंगे, फिर मैं आपको बताती जाऊँगी, ठीक है गाइस। फिर तब तक के लिए मैं कुकू की मस्तियाँ देखेंगे, और क्लिप के बाद कुकू की मस्तियाँ, तब तक चावल तैयार हो जाएगी। गाइस ये देखो कितना मौसम ज़बरदस्त है, वाह, इतना ज़बरदस्त मौसम है, इतना ज़बरदस्त मौसम। हाँ यार, देखो इतना ज़बरदस्त मौसम है। बहुत ज़बरदस्त मौसम है, वाह, ज़बरदस्त, नाइस। जब रो ना కూడా वजन के कुकू बत्ती, ये बत्ती चालू, कुकू बत्ती, कुकू लाइट, कुकू लाइट, लाइट, कुकू लाइट, अल्लाह, कुकू लाइट, अल्लाह। वन ए बी वन बी कुकू अकेला पहुंच जा, कुकू हाँ अकेला पहुंच जा, वालो पहुंच जा, हाँ अकील पप्पो पप्पो वो भैया, वो अकील भैया, वो मामद, मामद, असगर, असगर भोगा, असगर, अली, पप्पो कुजी, पप्पो कुजी, पप्पो अकील कुजी, असगर कुजी, नाना, नाना कुजी, कुकू नाना, हाँ कुकू नाना कुजी, कुकू, कुकू आ जाओ, कुकू आ जाओ, कुकू चप्पलें रखो, कुकू, कुकू मस्ती नहीं करो, कुकू, कुकू ब्या
ब्रो ये देखा कुकू इसे कुकू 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 इसे चप्पल है कुकू कुकू इसे कुकू का आना ही कुकू का आना कुकू का आना ही ये मैचिंग चप्पल कुकू ने निकाली है मैचिंग चप्पल वाह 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 कुकू वाह कुकू वो कहाँ जा रहे कुकू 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 इधर आ जाओ कुकू इधर पे आओ कुकू कुकू मस्तियों में कुकू कुकू दाई कुकू दाई का कुकू दाई का कुकू दाई का वो दाई इधर पे दाई का इधर। तो गाइस यखनी पुलाव तैयार हो चुकी है, बहुत ज़बरदस्त बहुत यम्मी बनी है। ये देखो गाइस आप लोग ज़रूर ट्राई करना मेरी ये रेसिपी। आई होप आप लोग को मेरी ये वीडियो अच्छी लगी है गाइस, और आप मेरी चैनल को लाइक करो, सब्सक्राइब करो एंड शेयर करो गाइस। प्लीज़ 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 मैंने आप लोग के लिए कोशिश की है और आप लोगों के लिए बहुत अच्छी अच्छी रेसिपी कोशिश कर रही हूँ लाने की गाइस। देखो गाइस बहुत मज़े के बने हैं, यम्मी बने। आप लोग ज़रूर ट्राई करना गाइस, ज़रूर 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 मेरे चैनल को लाइक करो, सब्सक्राइब करो एंड शेयर करो प्लीज़ प्लीज़। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, ज़िंदगी रही तो गाइस अपना ख्याल रखना। बाय बाय, गुड लक। गुड लक।